हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल फ्रॉम द SD एग्रो फार्म। दोस्तों आज हमने एक क्वेश्चंस निकाले हैं, उसका हम आंसर देंगे। बहुत सारे लोग मेरे को क्वेश्चन करते हैं, उनका मैं कमेंट में जवाब ज़रूर करता हूं। तो आज हम देखते हैं कि क्या क्वेश्चन है हमारे पास। जिन्होंने मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्द से सब्सक्राइब जरूर कर लें और नीचे दी घंटी जरूर दबा दें ताकि सबसे पहले मेरी वीडियो आपके पास पहुंच सके। दोस्तों सबसे पहला जो क्वेश्चन है जी उमेश कुमार जी ने पूछा है। इन्होंने बोला है कि जो इनके बच्चे हैं वो 5 मंथ के हो गए और कुछ का वेट तो 50 kg और कुछ का वेट है जो 25 kg है और ये वेस्ट पे अभी ये पाल रहे हैं। तो मैं इनको बताना चाहता हूँ कि जो 5 मंथ में 50 kg का इनका हो गया है तो ठीक है, इनका वेट कोई ज़्यादा कम नहीं है। ये वेस्ट पे होता है तो उनका जो वेट है थोड़ा कम बढ़ता है, तो इसलिए आप अगर फीड पे पालोगे तो बहुत बढ़िया रहता है। अगर आप वेस्ट पे पाल रहे हो तो थोड़ा आपको डाउन तो मिलेगा, बट जिनका वेट 25 kg उनको आपको बढ़िया से थोड़ा वेस्ट के साथ साथ आपको कुछ मिनरल मिक्सचर है, कुछ विटामिन्स हैं वो देने पड़ेंगे आपको। जैसे सी लाइम गोल्ड का मिनरल मिक्सचर आता है, बहुत बढ़िया रहता है उसका रिज़ल्ट। वो आप वेस्ट के साथ वो भी आप ऐड करें, रोज़ का डेली का 30 ग्राम उनको दे के देखें, आपको ग्रोथ बहुत अच्छी मिलेगी। और एक चीज़ और ज़रूरी है इसमें कि आपको वेस्ट पे जब करते हो तो इसके पेट में कीड़े बहुत पड़ते हैं, तो इसलिए आपको डीवॉर्मिंग करना बहुत ज़रूरी है। हर महीने में आपको डीवॉर्मिंग करना भी बहुत ज़रूरी है। तो ये डीवॉर्मिंग का मेरा वीडियो आप वो देख सकते हो, कैसे डीवॉर्मिंग करनी है उसको। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है अमीर राय जी हैं। इन्होंने पूछा कि कौन सी नस्ल का पिग अच्छा रहता है। तो एक्चुअली ये है कि जो एक्जॉटिक ब्रीड्स हैं जैसे कि लार्ज वाइट यॉर्कशायर हो गया, लैंड्रेस हो गया, डोर्क हो गया, मेरी एक वीडियो भी है कौन कौन सी नस्ल्स हैं सारी, वो भी आप देख सकते हो। तो ये सारी एक्जॉटिक ब्रीड्स हैं, बहुत बढ़िया इनका पिगलेट काउंट होता है, बहुत बढ़िया इनकी ग्रोथ रहती है, एनवायरनमेंट में भी अच्छे से पल जाते हैं किसी भी में। तो ये सारे बहुत बढ़िया हैं। अगर आप इंडियन ब्रीड की तरफ जाओगे जैसे कि देसी ब्रीड होती हैं, देसी ब्रीड का जो वेट गेन भी बहुत कम होता है, दूध भी कम होता है और पिगलेट का काउंट भी बहुत कम होता है, तो उसमें देसी ब्रीड में इतना फ़ायदा नहीं है। तो आप एक्जॉटिक ब्रीड पालोगे तो बहुत बढ़िया रहेगा। आगे इनका नाम तो नहीं पता बट इनके चैनल का नाम है कॉमेडी सीन्स। तो इन्होंने बोला है कि पिगलेट का आइज़ जो है वो रेड हो रहा है तो क्या करूँ मैं। उसके लिए आपको अगर रेडनेस हो रही है तो कोई इन्फेक्शन हो सकती है आइज़ में। इसके लिए आप इसको साफ़ पानी से नहलाएं उनको। और ये एक फटकड़ी आती है, फटकड़ी को आप पानी में घोल लें। पानी में घोलने के बाद जो उसका फटकड़ी का पानी है उनके छींटे आप इसको आँखों में डालोगे तो वो जल्द ही जल्द ठीक हो जाएंगे। तो इस बढ़िया सफाई रखें आइज़ वगैरह की, आप फटकड़ी के पानी से धोते रहें तो जल्दी ये ठीक होने के चांसेस हैं। दोस्तों ऐसे ही आप मेरे को क्वेश्चन पूछते रहें कमेंट में, जिनका और क्वेश्चन है वो कमेंट डाल सकते हो, मैं ज़्यादा से ज़्यादा रिप्लाई करूँगा और वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो आज की वीडियो में हम इतना ही, थैंक यू। प्लीज़ मेरी और भी अच्छी वीडियोज़ है वो भी आप देखो, लाइक शेयर कमेंट जितना हो सके भाइयों के साथ शेयर करो।